हेलो दोस्तों, आज मैं आपको 10 प्लस साउंड इफेक्ट्स के बारे में बताने वाला हूँ जो साउंड इफेक्ट यूज करके आप जो है अपनी वीडियो को और भी ज्यादा धमाकेदार बना सकते हो। जी हाँ गाइस, मैं कुछ साउंड इफेक्ट प्ले करता हूँ। पॉप, कैश रजिस्टर, माउस क्लिक, बुश, ग्लिच। तो गाइस देखा आपने, यहाँ पर आप जो है कुछ इस टाइप के साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। जी हाँ गाइस, डाउनलोड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उससे भी अच्छी बात है कि मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ पर आप जितने चाहे उतने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो गाइस इसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन करना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है पिक्साबेस साउंड इफेक्ट एंड यहाँ पर आपको सबसे पहले वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ढेरों सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ से कोई भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगता है तो आप यहाँ से सीधा डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। एंड जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको जो साउंड इफेक्ट है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। एंड गाइस अगर आपको कोई भी पॉपुलर साउंड इफेक्ट चाहिए, जैसे कि अगर आपको पॉप वाला चाहिए तो यहाँ पर आपको सर्च करना है पॉप। एंड यहाँ पर आपको पॉप वाला साउंड इफेक्ट बहुत सारे मिल जाते हैं। पॉप का साउंड इफेक्ट यहाँ पर बहुत सारे टाइप के होते हैं, तो यहाँ पर कौन सा टाइप आपको पसंद है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस देखा आपने, यहाँ पर आपको काफी सारे पॉप के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। अगर आपको डाउनलोड करना है, सिंपली से आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारे साउंड इफेक्ट है, जैसे कि पॉप, कैश रजिस्टर, माउस क्लिक, बुश, ग्लिच, ठीक है। ये सारे पॉपुलर साउंड इफेक्ट है। एंड गाइस और भी अच्छे साउंड इफेक्ट मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आपने इसे डाउनलोड नहीं किया है, जाके आप लोग फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। एंड गाइस वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।